छोटी नारंगी बिल्ली मासिक वेतन, जब मासिक वेतन 0 हो, जब मासिक वेतन 1000 हो, जब मासिक वेतन 5000 हो, जब मासिक वेतन 10,000 हो, जब मासिक वेतन 50,000 हो, जब मासिक वेतन 100 हो हजार, जब मासिक वेतन 10 लाख हो। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो कृपया मुझे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। देखने के लिए धन्यवाद। चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए।